ये देखो कैट आई आपके पास। हाँ जी, कैटू क्या हुआ है? इकट्ठे किए। मिठू क्या कर रहे हो? आप क्या कर रहे हो? चलो खा लो तरबूज, खा लो। तो वो जो 3 मुख्तलिफ रंग के पड़े हैं, 4 हैं, 5 6 7 8 9 सारे नहीं हैं इधर, ये नहीं है। मिठू, ये देखो कैट आई आपके पास। हाँ जी, कैटू क्या हुआ है? सब में से ये एक इंसान का बच्चा, बाकी जंगली। क्या मिठू, चलो आ जाओ, आओ चले, आ जाओ चले, आओ चलो, आओ आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ मिठू, चलो। हाँ, उनके पास भेजो, चलो मिठू। मिठू, ये तरबूज खा के तो रखना। मिठू आ जाओ। मिठू क्या हुआ?